अरे बाप रे, बहुत दर्द हो रहा है टॉमी। क्या हुआ मालिक? मालिक मेरे पास एक आइडिया है मालिक। ज्यादा दर्द तो नहीं होगा? कुछ नहीं होगा, डर के आगे जीत है। अबे साले मेरी जीभ। अरे सॉरी मालिक, फिर से ट्राई करते हैं। निकल गया दांत। अभी भी दर्द हो रहा है टॉमी। रुको, इसका भी सॉल्यूशन है। दूसरा दांत भी टूट गया। अभी भी दर्द हो रहा है टॉमी। मालिक अपनी पावर दिखानी पड़ेगी। अब कैसा लग रहा है? टॉमी ने तो मेरे सारे दांत निकाल दिए। आप इस वीडियो को एक लाइक कर दो